हमारी जो टीम है, टीम में जो स्टैंड है, आप बताओ स्टैंड, उनके बहुत ही खास जनों का ये मोबाइल है, जो कि डाटा के हाथ से हमारे पास आया था। ये डेड है और ये मॉडल है Vivo Y58 5G, जो कि ऑन नहीं हो रहा था। तो अपन इसको ऑन कर दिए विद डाटा के हाथ से। ये देख सकते हैं पूरा डाटा है, पैटर्न है लॉग। तो ये डाटा निकालना जरूरी था, मोबाइल डेड था, हम उसको ऑन कर दिए, डाटा भी निकल जाता, अब यूज भी कर सकते। तो इसकी प्रोसेस आगे की वीडियो में मिल जाती है आपको। अगर आपके पास भी ऐसी मोबाइल के रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम है तो हमारे शॉप पे विजिट करिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, फॉलो करिए। मिलते हैं नेक्स्ट।